चौथा राउंड गोली जीता पाकिस्तान लाड़ा बाल मोहब्बता का शुक्रिया पीर जी। लाड़ा बाल के दरबार अली वाले नुसरत भी परिवार के बुर्ज खलीफा का नवीद गुजर अपने 5000 भी अगे आ गई मेरा नवीद गुजर साहब आओ अगे मुबारक फिर माशाअल्लाह तगड़ा फाइनल 5000 रुपया नवीद गुजर बुर्ज खलीफा बैंक के परिवार की अपने जोड़ वीरों का 5000 रुपया दवा डबल ट्रॉफी है ਹੁਣ ਗੱਲ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਦੀ और राज्यपाल स्टाफ भोला राणा सकरीला ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਦੇ ਮਾਰੇ ਤਾੜੀਆਂ 8000 रुपये बना डबल ट्रॉफियां स्टाफ को नजर अल्लाह पाक ने बड़ी देर बाद खड़ा दी मुबारक की माशाल्लाह राज्यपाल स्टाफ को अल्लाह को खुशबू डाल कप्तान को दायित्व देखा था सारे मेहमानों मौसम बने शासन मेहमान फैसलाबादी यूट्यूब ग्रुप की गल कर अपने वीडियो ने भी इंशाअल्लाह फिर लिंक मिलेगा यूट्यूब पे हाजी गोट फार्म फैसलाबाद मोहब्बत शुक्रिया थैंक यू जी।